बारिश की उस रात तुम फिर याद आए। बारिश शुरू होते ही मुझे हमेशा तुम्हारी याद आती है। पता नहीं क्यों, लेकिन बादलों की पहली गरज के साथ दिल के किसी पुराने कोने में दबा हुआ तुम्हारा नाम फिर से जाग जाता है। खिड़की के शीशे पर गिरती बूंदें जैसे कोई पुरानी कहानी लिखती है, और मैं उस कहानी का हर किरदार आज भी पहचानता हूं। कहानी हमारी थी, एक ऐसी कहानी जिसका आरंभ बहुत खूबसूरत था, लेकिन अंत कभी पूरा नहीं हुआ। 5 साल पहले की बात है, शहर में पहली बारिश हुई थी। मैं हमेशा की तरह ऑफिस से देर से निकला था। सड़क पर भीड़ कम थी और हर तरफ मिट्टी की खुशबू फैली हुई थी। तभी मैंने देखा कि बस स्टॉप के पास एक लड़की बारिश से बचने के लिए पेड़ के नीचे खड़ी थी। वो तुम थी? तुम्हारे बाल बारिश की बूंदों से भीग चुके थे, और हाथ में एक पुरानी सी किताब थी। तुम बार बार सड़क की तरफ देख रही थी, शायद बस का इंतजार कर रही थी। मैं कुछ कदम दूर खड़ा होकर तुम्हें देखता रहा। फिर अचानक तुम्हारी किताब नीचे गिर गई। मैंने आगे बढ़कर किताब उठाई और तुम्हारी तरफ बढ़ा दी। तुमने मुस्कुरा कर कहा थैंक यू। मैंने पूछा, बस का इंतजार कर रही हो? तुमने सिर हिलाया। कब से? शायद आधे घंटे से। मैं हंस पड़ा। इतनी बारिश में भी? तुमने कहा, कुछ इंतजार बारिश से नहीं डरते। उस समय मुझे नहीं पता था कि तुम्हारा ये वाक्य मेरी पूरी जिंदगी का हिस्सा बन जाएगा। उस दिन बस देर से आए, हम दोनों एक ही बस में बैठे। रास्ते भर बातें होती रहीं, तुम्हारा नाम सना था। तुम्हें पुरानी किताबें पसंद थी, बारिश पसंद थी, और तुम्हें चाय में चीनी कम पसंद थी। मुझे तुम्हारी ये छोटी छोटी बातें याद रहने लगी। कुछ मुलाकातें बहुत छोटी होती हैं, लेकिन उनका असर पूरी उम्र रहता है। हम फिर मिलने लगे, कभी उसी बस स्टॉप पर, कभी छोटी सी चाय की दुकान पर, कभी शहर के पुराने पार्क में। तुम कहती थी तुम बहुत चुप रहते हो। मैं कहता तुम मेरे लिए काफी बोलती हो। तुम हंस देती। तुम्हारी हंसी मुझे दुनिया की सबसे खूबसूरत आवाज लगती थी। एक शाम हम दोनों बारिश में भीगते हुए सड़क पर चल रहे थे। तुमने अचानक पूछा, अगर मैं तुमसे बहुत दूर चली जाऊं तो? मैंने कहा, मैं तुम्हें ढूंढ लूंगा। तुमने पूछा, अगर मैं नहीं मिली तो? मैंने तुम्हारी तरफ देख कर कहा, फिर इंतजार करूंगा। तुमने मेरी आंखों में देखा और धीरे से कहा, इतना आसान नहीं होता इंतजार। मैंने मुस्कुरा कर जवाब दिया, तुम हो तो मुश्किल भी आसान है।
कुछ नहीं बोली, बस मेरा हाथ पकड़ लिया। शायद वही हमारी मोहब्बत का सबसे खूबसूरत पल था, लेकिन हर खूबसूरत कहानी का एक मुश्किल मोड़ आता है। एक दिन तुमने मुझे बताया कि तुम्हारे घर वालों ने तुम्हारी शादी तय कर दी है। मैं कुछ देर तक तुम्हें देखता रहा, मुझे लगा तुम मजाक कर रही हो। मैंने पूछा और तुमने कहा। मैंने मना किया था, फिर उन्होंने मेरी बात नहीं मानी। मैंने तुम्हारा हाथ पकड़ कर कहा, चल मेरे साथ। तुम रोने लगी। मैं चाहती हूँ। तो फिर डर क्यों रही हो? तुमने कहा क्योंकि मैं सिर्फ अपनी जिंदगी नहीं हूँ, मेरे पीछे मेरे माँ बाप है। उस दिन पहली बार मुझे समझ आया कि प्यार हमेशा जीतता नहीं है। कभी कभी प्यार हार कर भी सच्चा रहता है। तुम्हारी शादी से एक रात पहले तुमने मुझे फोन किया, बहुत देर तक हम दोनों चुप रहे। फिर बारिश की उस रात तुम फिर याद आए। बारिश शुरू होते ही मुझे हमेशा तुम्हारी याद आती है। पता नहीं क्यों, लेकिन बादलों की पहली गरज के साथ दिल के किसी पुराने कोने में दबा हुआ तुम्हारा नाम फिर से जाग जाता है। खिड़की के शीशे पर गिरती बूंदें जैसे कोई पुरानी कहानी लिखती है, और मैं उस कहानी का हर किरदार आज भी पहचानता हूं। कहानी हमारी थी, एक ऐसी कहानी जिसका आरंभ बहुत खूबसूरत था, लेकिन अंत कभी पूरा नहीं हुआ। 5 साल पहले की बात है, शहर में पहली बारिश हुई थी। मैं हमेशा की तरह ऑफिस से देर से निकला था। सड़क पर भीड़ कम थी और हर तरफ मिट्टी की खुशबू फैली हुई थी। तभी मैंने देखा कि बस स्टॉप के पास एक लड़की बारिश से बचने के लिए पेड़ के नीचे खड़ी थी। वो तुम थी? तुम्हारे बाल बारिश की बूंदों से भीग चुके थे, और हाथ में एक पुरानी सी किताब थी। तुम बार बार सड़क की तरफ देख रही थी, शायद बस का इंतजार कर रही थी। मैं कुछ कदम दूर खड़ा होकर तुम्हें देखता रहा। फिर अचानक तुम्हारी किताब नीचे गिर गई। मैंने आगे बढ़कर किताब उठाई और तुम्हारी तरफ बढ़ा दी। तुमने मुस्कुरा कर कहा थैंक यू। मैंने पूछा बस का इंतजार कर रही हो? तुमने सिर हिलाया। कब से? शायद आधे घंटे से। मैं हंस पड़ा। इतनी बारिश में भी? तुमने कहा कुछ इंतजार बारिश से नहीं डरते। उस समय मुझे नहीं पता था कि तुम्हारा ये वाक्य मेरी पूरी जिंदगी का हिस्सा बन जाएगा। उस दिन बस देर से आए, हम दोनों एक ही बस में बैठे। रास्ते भर बातें होती रही। तुम्हारा नाम सना था। तुम्हें पुरानी किताबें पसंद थी, बारिश पसंद थी, और तुम्हें चाय में चीनी कम पसंद थी। मुझे तुम्हारी ये छोटी छोटी बातें याद रहने लगी।
बहुत छोटी होती हैं, लेकिन उनका असर पूरी उम्र रहता है। हम फिर मिलने लगे, कभी उसी बस स्टॉप पर, कभी छोटी सी चाय की दुकान पर, कभी शहर के पुराने पार्क में। तुम कहती थी तुम बहुत चुप रहते हो, मैं कहता तुम मेरे लिए काफी बोलती हो। तुम हंस देती, तुम्हारी हंसी मुझे दुनिया की सबसे खूबसूरत आवाज लगती थी। एक शाम हम दोनों बारिश में भीगते हुए सड़क पर चल रहे थे। तुमने अचानक पूछा, अगर मैं तुमसे बहुत दूर चली जाऊं तो? मैंने कहा मैं तुम्हें ढूंढ लूंगा। तुमने पूछा, अगर मैं नहीं मिली तो? मैंने तुम्हारी तरफ देख कर कहा, फिर इंतजार करूंगा। तुमने मेरी आंखों में देखा और धीरे से कहा, इतना आसान नहीं होता इंतजार। मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया, तुम हो तो मुश्किल भी आसान है। तुम कुछ नहीं बोली, बस मेरा हाथ पकड़ लिया। शायद वही हमारी मोहब्बत का सबसे खूबसूरत पल था, लेकिन हर खूबसूरत कहानी का एक मुश्किल मोड़ आता है। एक दिन तुमने मुझे बताया कि तुम्हारे घर वालों ने तुम्हारी शादी तय कर दी है। मैं कुछ देर तक तुम्हें देखता रहा, मुझे लगा तुम मजाक कर रही हो। मैंने पूछा, और तुमने कहा। मैंने मना किया था, फिर उन्होंने मेरी बात नहीं मानी। मैंने तुम्हारा हाथ पकड़ कर कहा, चल मेरे साथ। तुम रोने लगी, मैं चाहती हूँ। तो फिर डर क्यों रही हो? तुमने कहा, क्योंकि मैं सिर्फ अपनी जिंदगी नहीं हूँ। मेरे पीछे मेरे माँ बाप है। उस दिन पहली बार मुझे समझ आया कि प्यार हमेशा जीतता नहीं है। कभी कभी प्यार हार कर भी सच्चा रहता है। तुम्हारी शादी से एक रात पहले तुमने मुझे फोन किया, बहुत देर तक हम दोनों चुप रहे। फिर बारिश की उस रात तुम फिर याद आए। बारिश शुरू होते ही मुझे हमेशा तुम्हारी याद आती है। पता नहीं क्यों, लेकिन बादलों की पहली गरज के साथ दिल के किसी पुराने कोने में दबा हुआ तुम्हारा नाम फिर से जाग जाता है। खिड़की के शीशे पर गिरती बूंदें जैसे कोई पुरानी कहानी लिखती है, और मैं उस कहानी का हर किरदार आज भी पहचानता हूं। कहानी हमारी थी, एक ऐसी कहानी जिसका आरंभ बहुत खूबसूरत था, लेकिन अंत कभी पूरा नहीं हुआ। 5 साल पहले की बात है, शहर में पहली बारिश हुई थी। मैं हमेशा की तरह ऑफिस से देर से निकला था। सड़क पर भीड़ कम थी और हर तरफ मिट्टी की खुशबू फैली हुई थी। तभी मैंने देखा कि बस स्टॉप के पास एक लड़की बारिश से बचने के लिए पेड़ के नीचे खड़ी थी। वो तुम थी? तुम्हारे बाल बारिश की बूंदों से भीग चुके थे और हाथ में एक पुरानी सी किताब थी। तुम बार बार सड़क की तरफ देख रही थी, शायद बस
बस का इंतजार कर रही थी। मैं कुछ कदम दूर खड़ा होकर तुम्हें देखता रहा। फिर अचानक तुम्हारी किताब नीचे गिर गई। मैंने आगे बढ़कर किताब उठाई और तुम्हारी तरफ बढ़ा दी। तुमने मुस्कुरा कर कहा थैंक यू। मैंने पूछा बस का इंतजार कर रही हो? तुमने सिर हिलाया। कब से? शायद आधे घंटे से। मैं हंस पड़ा। इतनी बारिश में भी? तुमने कहा कुछ इंतजार बारिश से नहीं डरते। उस समय मुझे नहीं पता था कि तुम्हारा ये वाक्य मेरी पूरी जिंदगी का हिस्सा बन जाएगा। उस दिन बस देर से आए, हम दोनों एक ही बस में बैठे। रास्ते भर बातें होती रही। तुम्हारा नाम सना था। तुम्हें पुरानी किताबें पसंद थी। बारिश पसंद थी। और तुम्हें चाय में चीनी कम पसंद थी। मुझे तुम्हारी ये छोटी छोटी बातें याद रहने लगी। कुछ मुलाकातें बहुत छोटी होती हैं, लेकिन उनका असर पूरी उम्र रहता है। हम फिर मिलने लगे। कभी उसी बस स्टॉप पर, कभी छोटी सी चाय की दुकान पर, कभी शहर के पुराने पार्क में। तुम कहती थी तुम बहुत चुप रहते हो। मैं कहता तुम मेरे लिए काफी बोलती हो। तुम हंस देती। तुम्हारी हंसी मुझे दुनिया की सबसे खूबसूरत आवाज लगती थी। एक शाम हम दोनों बारिश में भीगते हुए सड़क पर चल रहे थे। तुमने अचानक पूछा अगर मैं तुमसे बहुत दूर चली जाऊं तो? मैंने कहा मैं तुम्हें ढूंढ लूंगा। तुमने पूछा अगर मैं नहीं मिली तो? मैंने तुम्हारी तरफ देख कर कहा फिर इंतजार करूंगा। तुमने मेरी आंखों में देखा और धीरे से कहा इतना आसान नहीं होता इंतजार। मैंने मुस्कुरा कर जवाब दिया तुम हो तो मुश्किल भी आसान है। तुम कुछ नहीं बोली, बस मेरा हाथ पकड़ लिया। शायद वही हमारी मोहब्बत का सबसे खूबसूरत पल था। लेकिन हर खूबसूरत कहानी का एक मुश्किल मोड़ आता है। एक दिन तुमने मुझे बताया कि तुम्हारे घर वालों ने तुम्हारी शादी तय कर दी है। मैं कुछ देर तक तुम्हें देखता रहा। मुझे लगा तुम मजाक कर रही हो। मैंने पूछा और तुमने कहा। मैंने मना किया था। फिर उन्होंने मेरी बात नहीं मानी। मैंने तुम्हारा हाथ पकड़ कर कहा चल मेरे साथ। तुम रोने लगी। मैं चाहती हूँ। तो फिर डर क्यों रही हो? तुमने कहा क्योंकि मैं सिर्फ अपनी जिंदगी नहीं हूँ। मेरे पीछे मेरे माँ बाप है। उस दिन पहली बार मुझे समझ आया कि प्यार हमेशा जीतता नहीं है। कभी कभी प्यार हार कर भी सच्चा रहता है। तुम्हारी शादी से एक रात पहले तुमने मुझे फोन किया। बहुत देर तक हम दोनों चुप रहे। फिर बारिश की उस रात तुम फिर याद आए। बारिश शुरू होते ही मुझे हमेशा तुम्हारी याद आती है। पता नहीं क्यों, लेकिन बादलों की पहली गरज के साथ दिल के किसी पुराने कोने में दबा हुआ तुम्हारा नाम फिर से जाग जाता है। खिड़की के शीशे पर गिरती बूंदें जैसे कोई पुरानी कहानी लिखती है।
और मैं उस कहानी का हर किरदार आज भी पहचानता हूँ। कहानी हमारी थी, एक ऐसी कहानी जिसका आरंभ बहुत खूबसूरत था, लेकिन अंत कभी पूरा नहीं हुआ। 5 साल पहले की बात है, शहर में पहली बारिश हुई थी। मैं हमेशा की तरह ऑफिस से देर से निकला था। सड़क पर भीड़ कम थी और हर तरफ मिट्टी की खुशबू फैली हुई थी। तभी मैंने देखा कि बस स्टॉप के पास एक लड़की बारिश से बचने के लिए पेड़ के नीचे खड़ी थी। वो तुम थी? तुम्हारे बाल बारिश की बूंदों से भीग चुके थे और हाथ में एक पुरानी सी किताब थी। तुम बार बार सड़क की तरफ देख रही थी, शायद बस का इंतजार कर रही थी। मैं कुछ कदम दूर खड़ा होकर तुम्हें देखता रहा। फिर अचानक तुम्हारी किताब नीचे गिर गई। मैंने आगे बढ़कर किताब उठाई और तुम्हारी तरफ बढ़ा दी। तुमने मुस्कुरा कर कहा, थैंक यू। मैंने पूछा, बस का इंतजार कर रही हो? तुमने सिर हिलाया। कब से? शायद आधे घंटे से। मैं हंस पड़ा। इतनी बारिश में भी? तुमने कहा, कुछ इंतजार बारिश से नहीं डरते। उस समय मुझे नहीं पता था कि तुम्हारा ये वाक्य मेरी पूरी जिंदगी का हिस्सा बन जाएगा। उस दिन बस देर से आए, हम दोनों एक ही बस में बैठे। रास्ते भर बातें होती रही, तुम्हारा नाम सुना था। तुम्हें पुरानी किताबें पसंद थी, बारिश पसंद थी, और तुम्हें चाय में चीनी कम पसंद थी। मुझे तुम्हारी ये छोटी छोटी बातें याद रहने लगी। कुछ मुलाकातें बहुत छोटी होती हैं, लेकिन उनका असर पूरी उम्र रहता है। हम फिर मिलने लगे, कभी उसी बस स्टॉप पर, कभी छोटी सी चाय की दुकान पर, कभी शहर के पुराने पार्क में। तुम कहती थी, तुम बहुत चुप रहते हो। मैं कहता, तुम मेरे लिए काफी बोलती हो। तुम हंस देती। तुम्हारी हंसी मुझे दुनिया की सबसे खूबसूरत आवाज लगती थी। एक शाम हम दोनों बारिश में भीगते हुए सड़क पर चल रहे थे। तुमने अचानक पूछा, अगर मैं तुमसे बहुत दूर चली जाऊं तो? मैंने कहा, मैं तुम्हें ढूंढ लूंगा। तुमने पूछा, अगर मैं नहीं मिली तो? मैंने तुम्हारी तरफ देख कर कहा, फिर इंतजार करूंगा। तुमने मेरी आंखों में देखा और धीरे से कहा, इतना आसान नहीं होता इंतजार। मैंने मुस्कुरा कर जवाब दिया, तुम हो तो मुश्किल भी आसान है। तुम कुछ नहीं बोली, बस मेरा हाथ पकड़ लिया। शायद वही हमारी मोहब्बत का सबसे खूबसूरत पल था। लेकिन हर खूबसूरत कहानी का एक मुश्किल मोड़ आता है। एक दिन तुमने मुझे बताया कि तुम्हारे घर वालों ने तुम्हारी शादी तय कर दी है। मैं कुछ देर तक तुम्हें देखता रहा। मुझे लगा तुम मजाक कर रही हो। मैंने पूछा, और तुम
मैंने मना किया था, फिर उन्होंने मेरी बात नहीं मानी। मैंने तुम्हारा हाथ पकड़ कर कहा, चल मेरे साथ। तुम रोने लगी, मैं चाहती हूँ। तो फिर डर क्यों रही हो? तुमने कहा क्योंकि मैं सिर्फ अपनी जिंदगी नहीं हूँ, मेरे पीछे मेरे माँ बाप है। उस दिन पहली बार मुझे समझ आया कि प्यार हमेशा जीतता नहीं है। कभी कभी प्यार हार कर भी सच्चा रहता है। तुम्हारी शादी से एक रात पहले तुमने मुझे फोन किया, बहुत देर तक हम दोनों चुप रहे। फिर बारिश की उस रात तुम फिर याद आए। बारिश शुरू होते ही मुझे हमेशा तुम्हारी याद आती है। पता नहीं क्यों, लेकिन बादलों की पहली गरज के साथ दिल के किसी पुराने कोने में दबा हुआ तुम्हारा नाम फिर से जाग जाता है। खिड़की के शीशे पर गिरती बूंदें जैसे कोई पुरानी कहानी लिखती है, और मैं उस कहानी का हर किरदार आज भी पहचानता हूं। कहानी हमारी थी, एक ऐसी कहानी जिसका आरंभ बहुत खूबसूरत था, लेकिन अंत कभी पूरा नहीं हुआ। 5 साल पहले की बात है, शहर में पहली बारिश हुई थी। मैं हमेशा की तरह ऑफिस से देर से निकला था। सड़क पर भीड़ कम थी और हर तरफ मिट्टी की खुशबू फैली हुई थी। तभी मैंने देखा कि बस स्टॉप के पास एक लड़की बारिश से बचने के लिए पेड़ के नीचे खड़ी थी। वो तुम थी? तुम्हारे बाल बारिश की बूंदों से भीग चुके थे, और हाथ में एक पुरानी सी किताब थी। तुम बार बार सड़क की तरफ देख रही थी, शायद बस का इंतजार कर रही थी। मैं कुछ कदम दूर खड़ा होकर तुम्हें देखता रहा। फिर अचानक तुम्हारी किताब नीचे गिर गई। मैंने आगे बढ़कर किताब उठाई और तुम्हारी तरफ बढ़ा दी। तुमने मुस्कुरा कर कहा, थैंक यू। मैंने पूछा, बस का इंतजार कर रही हो? तुमने सिर हिलाया। कब से? शायद आधे घंटे से। मैं हंस पड़ा। इतनी बारिश में भी? तुमने कहा, कुछ इंतजार बारिश से नहीं डरते। उस समय मुझे नहीं पता था कि तुम्हारा ये वाक्य मेरी पूरी जिंदगी का हिस्सा बन जाएगा। उस दिन बस देर से आए, हम दोनों एक ही बस में बैठे। रास्ते भर बातें होती रहीं, तुम्हारा नाम सना था। तुम्हें पुरानी किताबें पसंद थी, बारिश पसंद थी, और तुम्हें चाय में चीनी कम पसंद थी। मुझे तुम्हारी ये छोटी छोटी बातें याद रहने लगी। कुछ मुलाकातें बहुत छोटी होती हैं, लेकिन उनका असर पूरी उम्र रहता है। हम फिर मिलने लगे, कभी उसी बस स्टॉप पर, कभी छोटी सी चाय की दुकान पर, कभी शहर के पुराने पार्क में। तुम कहती थी, तुम बहुत चुप रहते हो। मैं कहता, तुम मेरे लिए काफी बोलती हो। तुम हंस देती। तुम्हारी हंसी मुझे दुनिया की सब
सबसे खूबसूरत आवाज लगती थी। एक शाम हम दोनों बारिश में भीगते हुए सड़क पर चल रहे थे। तुमने अचानक पूछा, अगर मैं तुमसे बहुत दूर चली जाऊं तो? मैंने कहा, मैं तुम्हें ढूंढ लूंगा। तुमने पूछा, अगर मैं नहीं मिली तो? मैंने तुम्हारी तरफ देख कर कहा, फिर इंतजार करूंगा। तुमने मेरी आंखों में देखा और धीरे से कहा, इतना आसान नहीं होता इंतजार। मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया, तुम हो तो मुश्किल भी आसान है। तुम कुछ नहीं बोली, बस मेरा हाथ पकड़ लिया। शायद वही हमारी मोहब्बत का सबसे खूबसूरत पल था। लेकिन हर खूबसूरत कहानी का एक मुश्किल मोड़ आता है। एक दिन तुमने मुझे बताया कि तुम्हारे घर वालों ने तुम्हारी शादी तय कर दी है। मैं कुछ देर तक तुम्हें देखता रहा। मुझे लगा तुम मजाक कर रही हो। मैंने पूछा, और तुम? तुमने कहा। मैंने मना किया था, फिर उन्होंने मेरी बात नहीं मानी। मैंने तुम्हारा हाथ पकड़ कर कहा, चल मेरे साथ। तुम रोने लगी। मैं चाहती हूँ। तो फिर डर क्यों रही हो? तुमने कहा, क्योंकि मैं सिर्फ अपनी जिंदगी नहीं हूँ। मेरे पीछे मेरे माँ बाप है। उस दिन पहली बार मुझे समझ आया कि प्यार हमेशा जीतता नहीं है। कभी कभी प्यार हार कर भी सच्चा रहता है। तुम्हारी शादी से एक रात पहले तुमने मुझे फोन किया। बहुत देर तक हम दोनों चुप रहे। फिर बारिश की उस रात तुम फिर याद आए। बारिश शुरू होते ही मुझे हमेशा तुम्हारी याद आती है। पता नहीं क्यों, लेकिन बादलों की पहली गरज के साथ दिल के किसी पुराने कोने में दबा हुआ तुम्हारा नाम फिर से जाग जाता है। खिड़की के शीशे पर गिरती बूंदें जैसे कोई पुरानी कहानी लिखती है, और मैं उस कहानी का हर किरदार आज भी पहचानता हूं। कहानी हमारी थी। एक ऐसी कहानी जिसका आरंभ बहुत खूबसूरत था, लेकिन अंत कभी पूरा नहीं हुआ। 5 साल पहले की बात है। शहर में पहली बारिश हुई थी। मैं हमेशा की तरह ऑफिस से देर से निकला था। सड़क पर भीड़ कम थी और हर तरफ मिट्टी की खुशबू फैली हुई थी। तभी मैंने देखा कि बस स्टॉप के पास एक लड़की बारिश से बचने के लिए पेड़ के नीचे खड़ी थी। वो तुम थी। तुम्हारे बाल बारिश की बूंदों से भीग चुके थे, और हाथ में एक पुरानी सी किताब थी। तुम बार बार सड़क की तरफ देख रही थी। शायद बस का इंतजार कर रही थी। मैं कुछ कदम दूर खड़ा होकर तुम्हें देखता रहा। फिर अचानक तुम्हारी किताब नीचे गिर गई। मैंने आगे बढ़कर किताब उठाई और तुम्हारी तरफ बढ़ा दी। तुमने मुस्कुरा कर कहा, थैंक यू। मैंने पूछा, बस का इंतजार कर रही हो?
तुमने सिर हिलाया, कब से? शायद आधे घंटे से। मैं हंस पड़ा। इतनी बारिश में भी तुमने कहा कुछ इंतजार, बारिश से नहीं डरते। उस समय मुझे नहीं पता था कि तुम्हारा ये वाक्य मेरी पूरी जिंदगी का हिस्सा बन जाएगा। उस दिन बस देर से आए, हम दोनों एक ही बस में बैठे। रास्ते भर बातें होती रहीं, तुम्हारा नाम सुना था। तुम्हें पुरानी किताबें पसंद थी, बारिश पसंद थी, और तुम्हें चाय में चीनी कम पसंद थी। मुझे तुम्हारी ये छोटी छोटी बातें याद रहने लगी। कुछ मुलाकातें बहुत छोटी होती हैं, लेकिन उनका असर पूरी उम्र रहता है। हम फिर मिलने लगे, कभी उसी बस स्टॉप पर, कभी छोटी सी चाय की दुकान पर, कभी शहर के पुराने पार्क में। तुम कहती थी तुम बहुत चुप रहते हो, मैं कहता तुम मेरे लिए काफी बोलती हो। तुम हंस देती। तुम्हारी हंसी मुझे दुनिया की सबसे खूबसूरत आवाज लगती थी। एक शाम हम दोनों बारिश में भीगते हुए सड़क पर चल रहे थे। तुमने अचानक पूछा, अगर मैं तुमसे बहुत दूर चली जाऊं तो? मैंने कहा मैं तुम्हें ढूंढ लूंगा। तुमने पूछा, अगर मैं नहीं मिली तो? मैंने तुम्हारी तरफ देख कर कहा, फिर इंतजार करूंगा। तुमने मेरी आंखों में देखा और धीरे से कहा, इतना आसान नहीं होता इंतजार। मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया, तुम हो तो मुश्किल भी आसान है। तुम कुछ नहीं बोली, बस मेरा हाथ पकड़ लिया। शायद वही हमारी मोहब्बत का सबसे खूबसूरत पल था। लेकिन हर खूबसूरत कहानी का एक मुश्किल मोड़ आता है। एक दिन तुमने मुझे बताया कि तुम्हारे घर वालों ने तुम्हारी शादी तय कर दी है। मैं कुछ देर तक तुम्हें देखता रहा, मुझे लगा तुम मजाक कर रही हो। मैंने पूछा, और तुमने कहा। मैंने मना किया था, फिर उन्होंने मेरी बात नहीं मानी। मैंने तुम्हारा हाथ पकड़ कर कहा, चल मेरे साथ। तुम रोने लगी, मैं चाहती हूँ। तो फिर डर क्यों रही हो? तुमने कहा, क्योंकि मैं सिर्फ अपनी जिंदगी नहीं हूँ। मेरे पीछे मेरे माँ बाप है। उस दिन पहली बार मुझे समझ आया कि प्यार हमेशा जीतता नहीं है। कभी कभी प्यार हार कर भी सच्चा रहता है। तुम्हारी शादी से एक रात पहले तुमने मुझे फोन किया। बहुत देर तक हम दोनों चुप रहे। फिर बारिश की उस रात तुम फिर याद आए। बारिश शुरू होते ही मुझे हमेशा तुम्हारी याद आती है। पता नहीं क्यों, लेकिन बादलों की पहली गरज के साथ दिल के किसी पुराने कोने में दबा हुआ तुम्हारा नाम फिर से जाग जाता है। खिड़की के शीशे पर गिरती बूंदें जैसे कोई पुरानी कहानी लिखती है, और मैं उस कहानी का हर किरदार आज भी पहचानता हूं। कहानी हमारी थी। एक ऐसी कहानी जिसका आरंभ बहुत खूबसूरत था, लेकिन अंत कभी पूरा नहीं हुआ। 5 साल पहले की बात है।
शहर में पहली बारिश हुई थी। मैं हमेशा की तरह ऑफिस से देर से निकला था। सड़क पर भीड़ कम थी और हर तरफ मिट्टी की खुशबू फैली हुई थी। तभी मैंने देखा कि बस स्टॉप के पास एक लड़की बारिश से बचने के लिए पेड़ के नीचे खड़ी थी। वो तुम थी? तुम्हारे बाल बारिश की बूंदों से भीग चुके थे और हाथ में एक पुरानी सी किताब थी। तुम बार बार सड़क की तरफ देख रही थी, शायद बस का इंतजार कर रही थी। मैं कुछ कदम दूर खड़ा होकर तुम्हें देखता रहा। फिर अचानक तुम्हारी किताब नीचे गिर गई। मैंने आगे बढ़कर किताब उठाई और तुम्हारी तरफ बढ़ा दी। तुमने मुस्कुरा कर कहा थैंक यू। मैंने पूछा, बस का इंतजार कर रही हो? तुमने सिर हिलाया। कब से? शायद आधे घंटे से। मैं हंस पड़ा। इतनी बारिश में भी